सब्सक्राइब कीजिए आयुर्वेदिक ज्ञान यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट हेल्थ एंड फिटनेस वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, आपका आयुर्वेदिक ज्ञान यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज के इस वीडियो में बैद्यनाथ कासामृत कफ सिरप का रिव्यू करेंगे। इसके क्या क्या बेनिफिट्स हैं, कौन कौन लोग इसका सेवन कर सकते हैं, इन सब की अधिक जानकारी आपको ayurvedicgyan.in वेबसाइट पर मिल जाएगी, जिसकी लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दी है। बैद्यनाथ कासामृत का उपयोग सर्दी, खांसी, गले में खराश आदि संबंधित रोगों में इसका सेवन किया जाता है। बैद्यनाथ कासामृत किसी भी तरह की खांसी को कम करता है, शरीर में मौजूद कफ को पतला करता है और उसे शरीर से बाहर निकालने में उपयोगी औषधि है। इसमें कई तरह की जड़ी बूटियाँ मौजूद हैं, जैसे मुलेठी, तुलसी, अडूसा। इसके क्या क्या बेनिफिट्स है, आइए देखते हैं। कासामृत किसी भी तरह की खांसी में लाभदायक औषधि है, जैसे कफ युक्त खांसी, सूखी खांसी व एलर्जिक खांसी को दूर करने के लिए सहायक औषधि है। शरीर में मौजूद कफ गाढ़ा होने की वजह से खांसी में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। इस औषधि के सेवन से यह कफ को पतला करता है और शरीर से बाहर निकालने में मदद करता है। सर्दियों के मौसम में ठंडा पानी पीने की वजह से गले में खराश, गला बैठना, गले में खुजली संबंधित रोग उत्पन्न होते हैं। इसमें बैद्यनाथ कासामृत के सेवन से लाभ मिलता है। बार बार खांसी होना या बार बार सर्दी होना जैसी समस्या में इसके नियमित सेवन से लाभ मिलता है। इसमें अडूसा, तुलसी और मुलेठी होने की वजह से खांसी में यह जल्दी आराम मिलता है। बैद्यनाथ कासामृत का सेवन कैसे करना है, आइए देखते हैं। इस औषधि का सेवन बच्चे, बड़े और बूढ़े सभी उम्र के लोग कर सकते हैं। 1 से 3 साल तक की उम्र के बच्चों को 1/4 चम्मच दिन में 2 बार दे सकते हैं। 4 से 10 साल तक की उम्र के बच्चों को आधा चम्मच औषधि दिन में 2 बार दे सकते हैं। 11 साल से 18 साल तक की उम्र के बच्चों को 1-1 चम्मच औषधि दिन में 2 बार दे सकते हैं। 18 साल के अधिक उम्र के लोग 1 से 2 चम्मच औषधि दिन में 2 बार या 3 बार इसका सेवन कर सकते हैं। इसके क्या क्या साइड इफेक्ट है, आइए देखते हैं। यह औषधि पूरी तरह से आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से बनाई गई है तथा इसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। प्रेग्नेंट महिलाएं भी इसका सेवन कर सकते हैं। यह पूरी तरह से सुरक्षित औषधि है। शुगर के रोगी इस औषधि का सेवन डॉक्टर के परामर्श से ही करें। इसकी कीमत कितनी है, आइए देखते हैं। बैद्यनाथ कासामृत की 100 ml की कीमत 80 रुपये है और यह आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगा। आप इसे ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं, जिसकी लिंक नीचे दी है। फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर बताएं। प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू गाइज़।